Hello dear viewers, today we will discuss chapter chemical reactions and equations for class 10th. So under this heading we will cover the definition of chemical reaction. First we will have a look what chemical reaction means. We will go through definition and then chemical equation. And thus, we will discover what are the types, what are the basic types of chemical reactions. So, coming to point, what chemical reaction means, we have to first take a look at a basic example. For example, if we have magnesium, we will burn it, it will burn in presence of oxygen. This magnesium will burn in presence of oxygen to give a product called as magnesium oxide. So we say this whole process is a chemical reaction. The whole process which occur here or which is occurring here is chemical reaction. In this reaction, magnesium burns in presence of oxygen to undergo a chemical change and result in formation of this magnesium oxide. So coming to definition now, what we have, and one thing in this reaction is the magnesium, this magnesium and the magnesium oxide are totally different in their properties. So their properties are different. Thus we say this magnesium, it is called as reactant. And the magnesium oxide formed after burning, it will be referred to as product. The whole process is said to be a chemical reaction. जो सारी process है, इसे हम chemical reaction का नाम देते हैं. तो हम chemical reaction को define कर सकते हैं. A process in which a substance usually called as reactant. So chemical reaction जो है, ये एक process है, जिसमें एक substance, जिसका नाम हम reactant रखते हैं. That gets converted into a product. And these two, the reactant and the product, possesses different properties. So the properties of these two are totally different. So this is simply an example when magnesium burns in presence of oxygen yielding or giving magnesium oxide. So next we have this chemical reaction. So if we say in a sentence that magnesium burns, if we write down a full sentence of the reaction, that is magnesium burns in presence of oxygen to give magnesium oxide. So this thing, we can refer to it as chemical reaction. Magnesium burns in presence, it's an example of chemical reaction. So magnesium burns in presence of oxygen to give magnesium oxide. So we can minimize the sentence by writing down the word for this magnesium. इस magnesium के बदले अगर हम simply इस equation को minimize कर सकते हैं, we can write magnesium. It reacts. React होने का मतलब है ये add हो जाएगा या react करेगा in presence of oxygen और एक product देगा, that is magnesium oxide. So जैसे मैंने आपको पहले ही बोला, the properties of the reactants and products
जो होती है, दोज आर टोटली डिफरेंट एंड वन थिंग. इन दो चीजों को हम सेपरेट करते हैं या रिप्रेजेंट करते हैं एक एरो से. इस एरो का हेड पॉइंट करेगा ऑलवेज इन द डायरेक्शन ऑफ प्रोडक्ट्स. सो यू नीड टू रिमेंबर दिस. जो इस एरो का हेड है दैट शोज द डायरेक्शन ऑफ द प्रेसिजन ऑफ रिएक्शन. जो रिएक्शन प्रोसेस हो रही है किस साइड हो रही है, दैट इज द मैग्नीशियम. इसकी टेल एरो की मैग्नीशियम के ऊपर है और इसका हेड जो है दैट इज टूवर्ड्स द प्रोडक्ट. सो हम कहते हैं ये जो एरो है इट शोज डायरेक्शन फॉर द प्रेसिजन ऑफ रिएक्शन. सो ये जो रिएक्शन है इसकी डायरेक्शन हमें दिखाता है ये एरो. इसका जो हेड है ये पॉइंट होता है टूवर्ड्स प्रोडक्ट. सो उससे हमें पता चलता है कि ये जो चीज है दैट इज मैग्नीशियम, इट्स ए रिएक्टेंट और जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है दैट्स द प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन. सो इसके बाद एक और चीज मैंने आपको दिखाया. मैंने एक फुल सेंटेंस में आपको बोला कि मैग्नीशियम जो है ये बर्न होता है, जल जाता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, क्योंकि वो मैग्नीशियम ऑक्साइड. इसमें आपने एक चीज याद रखनी है, दिस सेंटेंस इज टू लॉन्ग टू बी रिटन डाउन ऑन योर नोटबुक. तो उससे अच्छा है अगर हम इस इक्वेशन को या इस रिएक्शन को शॉर्ट कर सकते हैं. सो इसके बदले हमने लिखा मैग्नीशियम बर्न्स इन प्रेजेंस ऑफ. इसके बदले मैग्नीशियम का पूरा नाम लिखा बर्न्स इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, मतलब कि ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलेगा, प्लस ऑक्सीजन टू गिव ये क्या देता है हमें, मैग्नीशियम ऑक्साइड. सो ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है आपका ये है प्रोडक्ट. सो इस इक्वेशन को टोटल प्रोसेस, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज केमिकल रिएक्शन, क्योंकि इसमें एक सब्सटेंस जिसे यूजुअली हम रिएक्टेंट के नाम से जानते हैं, इट गेट्स कन्वर्टेड टू प्रोडक्ट. सो ये एक केमिकल रिएक्शन होती है. और इसमें एक चीज आपने याद रखनी है, दैट इज द प्रॉपर्टीज ऑफ टू, दैट इज रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स आर टोटली डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है वो डिफरेंट होती है. इसके बाद मैंने एक और चीज दिखाई आपको कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन जो है इनको हम इस सेंटेंस को हम शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं, जो मैंने यहाँ पे नोट डाउन की, पेन डाउन की. तो इस इक्वेशन को हम नाम देते हैं, दिस इज कॉल्ड एज वर्ड इक्वेशन. इससे भी एक मिनिमाइज, इससे भी एक छोटा तरीका है इस इक्वेशन को सिंपली लिखने का, दैट इज इसकी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन. सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, अगर हम इस वर्ड इक्वेशन में इस मैग्नीशियम के बदले इसका सिंबल लिखेंगे एंड इस ऑक्सीजन के बदले इसका सिंबल लिखेंगे, हमें प्रोडक्ट मिलता है मैग्नीशियम ऑक्साइड. इसका भी हम सिंबल लिख सकते हैं. सो ये सेंटेंस बड़ा लॉन्ग था, इट वाज क्वाइट लॉन्ग, और इसके बाद हमने इसको मिनिमाइज किया थ्रू दिस वर्ड इक्वेशन. और इस वर्ड इक्वेशन को फर्दर हम सिंपलीफाई कर सकते हैं बाय राइटिंग डाउन द सिंबल्स ऑफ दीज रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स दैट विल बी रिटन एज, वो लिखा जाएगा यही रिएक्शन हमारे पास है, इसको हम सिंबॉलिक वे में ऐसे लिख सकते हैं, दैट इज मैग्नीशियम का सिंबल एज वी ऑल नो दैट इज एम जी प्लस, ऑक्सीजन का सिंबल है ओ टू बिकॉज इट इज डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल. इसका हम ओ नहीं लिख सकते बिकॉज इट कैनॉट एग्जिस्ट एज ओ, इट कैन एग्जिस्ट एज ओ टू. मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन और मैग्नीशियम ऑक्साइड देता है. सो इस वर्ड इक्वेशन को हमने सिंपलीफाई किया या सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दे दी यहां पे. लेकिन ये रिएक्शन अगर आप देखो इट्स नॉट बैलेंस्ड. बैलेंस्ड का मतलब है कि जो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे नंबर ऑफ एटम्स है वो होने चाहिए बराबर नंबर ऑफ एटम्स ऑन प्रोडक्ट साइड. इसका मतलब है LHS और RHS में नंबर ऑफ एटम्स अगर बराबर होते हैं तो रिएक्शन को आप या केमिकल इक्वेशन को आप मानते हो बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन. और अगर ये अनइक्वल है, सो इस केस में हम देखते हैं यहाँ नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स, नंबर ऑफ एटम्स ऑफ रिएक्टेंट्स बराबर नहीं है नंबर ऑफ एटम्स ऑफ प्रोडक्ट्स, सो दिस केमिकल इक्वेशन इज अनबैलेंस्ड. तो इसको बैलेंस कैसे करेंगे, हमारे पास एक सिंपल मेथड है, दैट्स हीट एंड ट्रायल मेथड. तो हम देखेंगे यहाँ पे एज ऑक्सीजन यहाँ पे दो है, अगर आपने ऐसा किया MgO2, दिस विल बी टोटली रॉन्ग बिकॉज जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है कंपाउंड का दैट इज रेंडर्ड
वो खत्म हो जाता है, ये मॉलिकुलर फॉर्मूला नहीं है इसका। सो दो ऑक्सीजन बराबर करने के लिए हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे टू से, इसका मतलब दो एम जी दो ओ। अब यहाँ पे देखते हैं हम एल एच एस की साइड, ओ यहाँ पे दो है, लेकिन यहाँ पे दो मैग्नीशियम बराबर करने के लिए इसको सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे टू से, दैट इज दिस मेथड इज नोन एज हीट एंड ट्रायल मेथड। इस तरीके से हम इसको बैलेंस कर सकते हैं। और ये जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है एक केमिकल रिएक्शन की, वी कॉल दिस एज केमिकल इक्वेशन। सो आई विल टेक अ रिव्यू ऑफ दिस। फर्स्ट मैंने डिफाइन किया केमिकल रिएक्शन को। केमिकल रिएक्शन एक प्रोसेस होता है जिसमें एक सब्सटेंस यूजुअली जिसका नाम हम रखते हैं रिएक्टेंट, इट गेट्स कन्वर्टेड टू प्रोडक्ट पी। लेकिन इन दोनों की प्रॉपर्टीज जो है, दोज आर टोटली डिफरेंट, इनकी प्रॉपर्टीज होती है डिफरेंट, इसे हम बोलते हैं केमिकल रिएक्शन। और इस केमिकल रिएक्शन को आप दो तरीकों में एक्सप्रेस कर सकते हो या लिख सकते हो। एक वर्ड इक्वेशन, अगर आप रिएक्टेंट का नाम लिखते हो सीधा, जैसे मैंने ऊपर वाली रिएक्शन में लिखा मैग्नीशियम का सीधा ऑक्सीजन का, और प्रोडक्ट का भी लिखा मैग्नीशियम ऑक्साइड, क्योंकि मैंने रिएक्टेंट्स के बदले वर्ड्स का यूज किया। सो इस इक्वेशन को हम मानते हैं वर्ड इक्वेशन। और इस वर्ड इक्वेशन को फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हो आप, इसको सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन से रिप्रेजेंट कर सकते हो। जैसे मैंने ऊपर वाली रिएक्शन में मैग्नीशियम के बदले लिखा Mg, बिकॉज Mg इज सिंबल ऑफ मैग्नीशियम। ऑक्सीजन के बदले मैंने लिखा O2, और प्रोडक्ट मैग्नीशियम ऑक्साइड के बदले इसका फॉर्मूला लिखा MgO। सो ये जो फॉर्म है, जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है एक केमिकल रिएक्शन की, वी कॉल दिस इज केमिकल इक्वेशन। इसे हम केमिकल इक्वेशन का नाम देते हैं। सो आई विल राइट डाउन डेफिनेशन ऑफ केमिकल इक्वेशन। इट इज द सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन of a chemical reaction. A chemical reaction का symbolic form जो होता है, that is called as chemical equation. So next we have types. इसमें मैंने simply आपको दिखाया heat and trial method से balancing of equations कैसे करते हैं। So balance करने के लिए heat and trial सीधा multiplication किया जाता है, वो next lecture में मैं या next video में आपको दिखाऊंगा बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशंस। सो वी विल कम टू नेक्स्ट टॉपिक। इसी का एक और टॉपिक है, दैट इज टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस। केमिकल रिएक्शंस कितने टाइप्स की होती है, सो आप ध्यान रखें, यू विल गेट क्लियरिफाइड। सो वी हैव टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस। सो आपके सिलेबस में जो है, आपके सिलेबस में फाइव टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस है। आई विल राइट डाउन वन बाय वन एंड एक्सप्लेन देम। नंबर फर्स्ट जो है, दैट इज कॉल्ड एज कॉम्बिनेशन रिएक्शन, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। नंबर सेकंड जो है, दैट इज अपोजिट ऑफ दिस डीकम्पोजिशन, डीकम्पोजिशन रिएक्शन। नंबर थर्ड जो है, वी कॉल दैट इज displacement reaction. Number first combination, decomposition and displacement reaction. Number fourth है double displacement reaction. And number last we have fifth. This is one of the most important reactions which you have to go through in your next higher classes, that's 11th and 12th, oxidation and reduction. So we will simply discuss these one by one. Number first is combination reaction. As I have already told you, I am going to write down it here, that chemical reaction is a process in which R is for reactant, gets converted to product, and the direction of arrow shows precision of the reaction, ki kis direction mein reaction jayegi, reactant will be converted into product, so ye product mein convert hoga, and the properties of these two are totally different, inki properties jo hai chemical reaction mein
डिफरेंट होती है. सो कॉम्बिनेशन रिएक्शन किसे हम कहेंगे, व्हाट कॉम्बिनेशन रिएक्शन मींस. सो कॉम्बिनेशन रिएक्शन एज द वर्ड सजेस्ट कंबाइन, दिस कॉम्बिनेशन इज मेड फ्रॉम कंबाइन. सो कंबाइन होने का मतलब है जोड़ देना, इकट्ठा कर देना दो सब्सटेंसेस को या दो रिएक्टेंट्स को. सो कॉम्बिनेशन रिएक्शन एक ऐसी रिएक्शन जिसमें दो रिएक्टेंट्स, सो ध्यान रखना यहाँ रिएक्टेंट केमिकल रिएक्शन में मैंने आपको एक ही दिखाया था, तो यहाँ कॉम्बिनेशन रिएक्शन में आप देखेंगे अगर मेरे पास ए और बी रिएक्टेंट है, इफ आई हैव टू रिएक्टेंट्स लेट्स ए एंड बी, ये दो एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं, या हमारे पास तीन रिएक्टेंट्स हैं ए बी सी, दीज आर रिएक्टेंट्स, दीज गेट कन्वर्टेड इनटू प्रोडक्ट डी. सो हमारे पास रिएक्टेंट्स कितने हैं, 1 2 3, वी हैव हियर थ्री रिएक्टेंट्स एंड दीज थ्री रिएक्टेंट्स कंबाइन विथ ईच अदर टू फॉर्म ए सिंगल प्रोडक्ट. यहां पे जो प्रोडक्ट आपका बन रहा है दैट इज सिंगल, इसका मतलब ये तीनों चीजें कंबाइन हो रही है, मर्ज हो रही है एक दूसरे के साथ और एक ही प्रोडक्ट आपको देते हैं. सच रिएक्शंस आर कॉल्ड एज कॉम्बिनेशन रिएक्शंस. सो इट इज सो सिंपल, इफ टू और मोर देन टू रिएक्टेंट्स कंबाइन टू फॉर्म ए सिंगल प्रोडक्ट यू कॉल सच अ रिएक्शन एज कॉम्बिनेशन रिएक्शन. सो वी हैव एग्जांपल ऑफ इट दैट इज कार्बन कंबाइन होता है ऑक्सीजन के साथ. सो यहाँ दो रिएक्टेंट्स है विच आर कंबाइनिंग विथ ईच अदर टू गिव अ सिंगल प्रोडक्ट दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड. ये हमारे पास रिएक्शन है, यहाँ एक और रिएक्शन है दैट इज सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड प्लस वाटर, दिस गिव्स कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच फोर ट्वाइस. सो इन दोनों रिएक्शंस में आपने देखा एग्जांपल में अगर दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट्स आपके पास है और प्रोडक्ट सिंगल है द रिएक्शन इज कॉम्बिनेशन. सो यहाँ पे मैंने दिखाया आपको, यहाँ पे हमारे पास दो रिएक्टेंट्स है विच कंबाइन विथ ईच अदर, कंबाइन होते हैं एक दूसरे के साथ टू गिव अ सिंगल प्रोडक्ट. दूसरी रिएक्शन है कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर, दो रिएक्टेंट्स कंबाइन होते हैं एक दूसरे के साथ टू गिव अ सिंगल प्रोडक्ट. सो सच रिएक्शंस इन विच टू और मोर देन टू रिएक्टेंट्स कंबाइन टू फॉर्म अ सिंगल प्रोडक्ट, सच रिएक्शंस आर कॉल्ड एज कॉम्बिनेशन रिएक्शंस. सो कमिंग टू नेक्स्ट वी हैव डिकम्पोजिशन. So next we have decomposition reaction. You need to remember decomposition reaction is opposite of combination reaction. इसका मतलब जो combination reaction है उसका जो vice versa या opposite जो है that is decomposition reaction. So decomposition क्या होती है? Decomposition reaction में आप देखोगे अगर हमारे पास एक रिएक्टेंट है, वी हैव सिंगल रिएक्टेंट, लेट वी हैव ए रिएक्टेंट ए दैट इज सिंगल, और यही रिएक्टेंट एक जो है ये ब्रेक हो जाता है दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट्स में, दैट इज इट गिव्स प्रोडक्ट्स लाइक बी सी एंड डी. सो दिस इज अपोजिट ऑफ द फर्स्ट कॉम्बिनेशन रिएक्शन. अगर हमारे पास एक रिएक्टेंट है, वी हैव सिंगल रिएक्टेंट दैट इज सिंगल रिएक्टेंट, it splits into more than two products. The reaction is called as decomposition reaction. So अगर हमारे पास reactant single है और products वो split हो जाता है दो या दो से ज्यादा products में, the reaction is said to be decomposition reaction. So ये combination का opposite है, we can define it as a reaction in which a single reactant splits or breaks. Into two or more than two products. It is so simple. So we have types of decomposition reaction. The decomposition of the reactant can be done through a number of ways. It may be done by the splitting or breaking of reactant, may be done by heat, may be done by light, may be done by electric current or electricity. Electric current, I will write. So, अगर यही एक सिंगल रिएक्टेंट जो है ब्रेक हो जाए दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट्स में,
बाय द हेल्प ऑफ हीट, अगर हीट देके हमने ये किया तो ये जो रिएक्शन का नाम आएगा दिस विल बी थर्मल डिकम्पोजिशन. यू नीड टू रिमेंबर इट, द रिएक्शन विल बी देन कॉल्ड एज थर्मल डिकम्पोजिशन. डिकम्पोजिशन मीन्स जब डिकम्पोज होता है, सिंगल रिएक्टेंट सेपरेट होता है, लेकिन थर्मल का मतलब है जब इस रिएक्टेंट को आप सेपरेट करते हो बाय द हेल्प ऑफ हीट. दूसरा, अगर लाइट की वजह से हो गया तो यू कॉल दैट डिकम्पोजिशन एज फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन. और थर्ड वे है, अगर आपने रिएक्टेंट के बीच में इलेक्ट्रिसिटी पास की और वो दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट्स में सेपरेट हो गया, देन यू विल कॉल इट एज इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन. So we have types of decomposition reaction. अगर एक reactant, I will not go here in detail. अगर एक reactant split होता है दो या दो से ज्यादा products में by the help of heat, you call that reaction as thermal decomposition. अगर एक reactant split या break हो जाता है दो या दो से ज्यादा products में by the help of light, you can call that as photolytic. Photo means light, lytic means breakdown. Next is electric current या electrolytic डिकम्पोजिशन. अगर यही एक रिएक्टेंट आपका सिप्लेट हो जाए या ब्रेक हो जाए बाय द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, यू कॉल दैट एज इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन. आई विल प्रोवाइड यू एग्जांपल्स. नंबर फर्स्ट, इनकेस ऑफ थर्मल डिकम्पोजिशन, हमारे पास एक कंपाउंड होता है, यू कॉल दैट एज लेड नाइट्रेट. व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है लेड नाइट्रेट, हमारी लेबोरेटरीज में भी प्रेजेंट होता है, PbNO3 होल ट्वाइस. अगर हम इस लेड नाइट्रेट को हीट करते हैं, इफ वी, हमारे पास यहां ध्यान रखना है आपने, ये रिएक्टेंट है सिंगल, एक रिएक्टेंट हमारे पास. अब हम इसको क्या कर रहे हैं, हीट. जब हम एक सिंगल रिएक्टेंट को हीट करते हैं, अगर इसने दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट्स दिए तो रिएक्शन है डिकम्पोजिशन. लेकिन ये ब्रेक किस वजह से होगा, बाय हीट, हीट की वजह से. सो यू विल कॉल दिस रिएक्शन एज थर्मल डिकम्पोजिशन. तो ये क्या चीज देगा, एक देगा ये लेड ऑक्साइड ट्वाइस PbO प्लस देगा ये NO2 प्लस देगा ये O2. इसका मतलब हमारे पास एक रिएक्टेंट था और प्रोडक्ट्स यहां दो या दो से ज्यादा है, वी कॉल दिस रिएक्शन एज थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन. तो आपने देखना है यहाँ पे बैलेंस हुई है रिएक्शन की नहीं हुई है. सो ये आपने 2, 3, 6, 2, 12 ये आपने देखना है LHS और RHS में, नंबर ऑफ एटम्स अगर सेम हुए तो बैलेंसड है, अगर नहीं दैट इज अनबैलेंसड केमिकल इक्वेशन. तो इसके बाद दूसरा जो टाइप है फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन. अगर रिएक्टेंट सिप्लिट होता है बाय द हेल्प ऑफ लाइट, यू कॉल दैट एज फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन. इसमें एग्जाम्पल आपको मिलेगी, अगर हमारे पास सिल्वर क्लोराइड अगर हम इस सिल्वर क्लोराइड के ऊपर लाइट डालते हैं, ध्यान रखें रिएक्टेंट एक ही है, अगर हम इसके ऊपर लाइट डालते हैं तो हमें प्रोडक्ट जो मिलेगा दैट इज वी विल गेट ट्वाइस Ag, एक मिलेगा Ag प्लस मिलेगा Cl2. सो ये जो रिएक्टेंट है ब्रेक हुआ बाय द हेल्प ऑफ लाइट, सो दिस रिएक्शन इज कॉल्ड एज फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन. और इसके बाद इलेक्ट्रोलिटिक की मैं आपको एक एग्जांपल दे दूं. नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन. इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन मीन्स स्प्लिटिंग ऑकर्स इन प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. आपको पता होगा ये जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, दिस इज ऑफ वाटर ट्वाइस H2O. तो मैंने यहाँ पे दो मॉलिक्यूल्स वाटर के ले लिए, अगर इसके बीच में इलेक्ट्रिक करंट पास किया जाए तो आपका प्रोडक्ट मिलेगा ट्वाइस H2 प्लस O2. बैलेंस करने के लिए मैंने यहाँ पे 2 डाला, सो 2, 2 जार 4, यहाँ भी 4, ऑक्सीजन 2, यहाँ भी 2, यहाँ भी. सो यहाँ पे एक रिएक्टेंट सेपरेट हुआ इन टू और मोर देन टू प्रोडक्ट्स, यहाँ पे दो ही प्रोडक्ट्स में सेपरेट हुआ, so you call this reaction as electrolytic decomposition. ye jo reaction hai this is called as electrolytic decomposition. Moving to next type, next type hum discuss karenge
दैट इज डिकम्पोजिशन रिएक्शन. Decomposition reaction. What decomposition reaction mean? Sorry, we have displacement reaction. Number third, displacement reaction. Displacement reaction को understand करने के लिए आपने एक series of metals याद रखनी है, क्योंकि इसमें types होते हैं displacement reactions के. We have metal displacement reactions. We have non-metal displacement reactions. We have metal non-metal displacement reaction. तो दो तीन types इसके भी है. You will go through them in higher classes. So ये आपने याद रखना है. एक चीज होती है हमारे पास, एक series होती है metals की. We call that as activity series. Activity series. Activity series में आप देखोगे कुछ metals हमारे पास होते हैं जो highly reactive होते हैं. Highly reactive होने का मतलब, अगर दो मेटल्स के बीच में, फॉर एग्जाम्पल कंसिडर पोटेशियम एंड सोडियम, अगर इन दो के बीच में एक बोला जाए कि रेस लगे, मतलब कौन लीड करेगा, कौन विन करेगा, दैट डिपेंड्स अपॉन कि इनमें से, एज यू नो मेटल्स का नेचर जो होता है दैट इज इलेक्ट्रो पॉजिटिव. मेटल्स माने जाते हैं, जाने जाते हैं इस चीज के लिए, दोज पॉजिटिव इलेक्ट्रो पॉजिटिव नेचर. इलेक्ट्रो पॉजिटिव होने का मतलब है इलेक्ट्रॉन लूज करना और उनके ऊपर चार्ज आती है पॉजिटिव. आप हमेशा देखते हो जैसे NaCl है, दिस इज सोडियम क्लोराइड साल्ट, इसमें चार्ज सोडियम की होती है प्लस क्लोरीन की होती है माइनस. क्यों? बिकॉज ये सोडियम जो है ये मेटल है, इसकी टेंडेंसी है इलेक्ट्रॉन्स को लूज करना. जो लूज करेगा उसकी आती है पॉजिटिव चार्ज. क्लोरीन हियर पॉजेसेस नेगेटिव चार्ज. ये नेगेटिव चार्ज तब लगती है जब कोई एलिमेंट गेन करता है इलेक्ट्रॉन्स को. अब यहां एक ही पॉजिटिव क्यों है, एक नेगेटिव क्यों है? बिकॉज यहां सोडियम एक ही इलेक्ट्रॉन लूज करता है, क्लोरीन एक ही इलेक्ट्रॉन गेन करता है. अब ये चार्ज डिपेंड करता है कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लूज होते हैं, यहां कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स गेन होते हैं. द चार्ज डिपेंड्स अपॉन दैट. सो बात कर रहा था एक्टिविटी सीरीज की. हमारे पास दो मेटल्स है दैट इज पोटेशियम सोडियम. अगर बोला जाए इनको कि आपके बीच में रेस लगेगी, रेस किसकी? टू लूज इलेक्ट्रॉन्स. इलेक्ट्रॉन्स लूज करने हैं और बोला जाएगा सबसे तेज कौन करेगा. सो पोटेशियम जो है ये हाईली रिएक्टिव मेटल है. पोटेशियम लूजेस मोर इलेक्ट्रॉन्स या लूजेस इलेक्ट्रॉन्स मोर विग्रसली देन द सोडियम. सो दिस इज कॉल्ड एज हाईली रिएक्टिव मेटल. सो मेटल विच पोजेसेस इलेक्ट्रॉन लूजिंग टेंडेंसी, ग्रेटर इलेक्ट्रॉन लूजिंग टेंडेंसी इज सेड टू बी हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव. और इसके पास कम पोटेंशियल है, दिस इज लो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एज कंपेयर टू दैट ऑफ पोटेशियम. सो पोटेशियम है, सोडियम है, मैग्नीशियम है हमारे पास, कैल्शियम है, अल्मोनियम है. सो ये मेटल्स है एक रिएक्टिविटी सीरीज में. यहाँ पे एक नॉन मेटल को भी लाया जाता है दैट इज हाइड्रोजन. अब ये जो नॉन मेटल है, एज आई टोल्ड यू कि एक्टिविटी सीरीज होती है मेटल्स की, लेकिन ये आपने याद रखना है हाइड्रोजन बींग ए नॉन मेटल. हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है, इसका यहाँ पे क्या काम एक्टिविटी सीरीज में? ये हाइड्रोजन जो है इट इज हाईली रिएक्टिव देन कॉपर, इट इज हाईली रिएक्टिव देन सिल्वर, हाईली रिएक्टिव देन गोल्ड, हाईली रिएक्टिव देन मर्करी एंड प्लेटिनम. कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, मर्करी, प्लेटिनम, ये जो मेटल्स है दीज आर टिपिकल मेटल्स. इन मेटल से हाई रिएक्टिव एक नॉन मेटल है हाइड्रोजन. दैट इज वाई इट अचीव्स अ पोजिशन इन दिस एक्टिविटी सीरीज. एक्टिविटी सीरीज में एक पोजिशन अचीव करता है. अब ये क्यों दिखाया मैंने आपको? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको ये चीज पता होनी चाहिए. यू शुड नो इट कि ये जो सोडियम है, अगर इस सोडियम को कहा जाए कि आप पोटेशियम को रिप्लेस करो एक रिएक्शन में, दिस सोडियम कैनॉट रिप्लेस पोटेशियम. इसका मतलब ये नीचे वाला प्लेयर ऊपर वाले प्लेयर की जगह नहीं ले सकता बिकॉज ये हाईली रिएक्टिव है. अगर मैग्नीशियम को बोला जाए सोडियम की जगह ले लो, नहीं लेगा. इसके अपोजिट में अगर आप देखोगे, अगर पोटेशियम ये हाईली रिएक्टिव है, अगर इसको बोला जाए कि सोडियम को टीम से बाहर निकालना है आपने, इट विल किक आउट इजीली दिस सोडियम बिकॉज पोटेशियम की रिएक्टिविटी कहीं ज्यादा है सोडियम से. सो यू नीड टू रिमेंबर इट.
एक्टिविटी सीरीज में ऊपर वाला मेटल या ऊपर वाला एलिमेंट नीचे वाले को डिस्प्लेस कर सकता है, सब्स्टिट्यूट कर सकता है, नीचे वाला ऊपर वाले की जगह कभी नहीं ले सकता, इट डिपेंड्स अपॉन रिएक्टिविटी। सो इसी पे आने से पहले, इस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को डिस्कस करने से पहले मैंने आपको ये चीज बताई, यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस। सो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, अगर हमारे पास एक रिएक्शन है, यहाँ पे आएगा लेड, यहाँ पे जिंक भी आता है, सो वी हैव सो मेनी मेटल्स इन दिस सीरीज, मैंने रफली आपको एक्टिविटी सीरीज के बारे में बोला। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है? ये एक रिएक्शन होती है जिसमें एक मेटल दूसरे मेटल को डिस्प्लेस करता है, इसका मतलब सब्स्टिट्यूट करता है। फॉर एग्जाम्पल, इफ यू हैव वॉच्ड अ क्रिकेट मैच, वहां पे सब्स्टिट्यूशन करते हैं। सब्स्टिट्यूशन का मतलब, अगर एक प्लेयर की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती, दैट इज रिप्लेस्ड, उस प्लेयर को बाहर बिठाया जाता है टीम से। क्यों? और उसकी जगह उस प्लेयर को लाया जाता है जो उससे बेहतर खेलने वाला। दिस इज द सेम केस, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है या डिस्प्लेसमेंट होती है, ये सेम है एज आई टोल्ड यू इन अ सिंपल एग्जाम्पल। सो डिस्प्लेसमेंट मीन्स व्हेन वन एलिमेंट डिस्प्लेसेस अदर एलिमेंट इन अ केमिकल रिएक्शन, वी कॉल दैट एज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो इसमें अगर हमारे पास ये है कॉपर सल्फेट CuSO4, अगर ये कॉपर सल्फेट रिएक्ट करेगा जिंक के साथ, अब यहां पे ध्यान रखना है आपने, कॉपर भी मेटल है, जिंक भी मेटल है, रिएक्टिविटी सीरीज में भी देखना है आपने, ये जिंक ऊपर वाला एलिमेंट है, कॉपर नीचे वाला एलिमेंट है, दोनों के बीच में रिएक्शन हो रही है। अब जिंक को मैं बोलता हूं कॉपर को भाई रिप्लेस कर लो, ये जिंक इजीली कॉपर को लात मार के बाहर निकालेगा। क्यों? बिकॉज इसकी रिएक्टिविटी कहीं ज्यादा है कॉपर से, तो यू विल गेट द प्रोडक्ट ZnSO4+Cu। अब इसमें क्या हुआ, इस रिएक्शन में ये भी मेटल है, ये भी मेटल है, दस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस कैन बी डिफाइंड एज द रिएक्शंस इन विच वन मेटल, दीज आर मेटल मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस। सो अगर एक मेटल दूसरे मेटल को डिस्प्लेस करेगा एक रिएक्शन में, द रिएक्शन इज कॉल्ड एज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। सो ये मेटल मेटल, इसमें मेटल मेटल को डिस्प्लेस करता है, और कौन सा? जो हाईली रिएक्टिव मेटल होगा, दैट इज हाईली रिएक्टिव मेटल विल डिस्प्लेस लो रिएक्टिव मेटल। सो ये चीज आपने ध्यान में रखनी है, गेम में एक अच्छा प्लेयर ही खराब प्लेयर की जगह ले सकता है, यू नीड टू रिमेंबर दिस। सो दीज आर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस। अगर इसी एग्जांपल को मैं ऐसे लिखूं, आई हैव ZnSO4+Cu, अगर मैं कॉपर को बोलूं कि आप जिंक को रिप्लेस करें, द रिएक्शन विल नॉट ऑकर। क्यों? बिकॉज कॉपर की रिएक्टिविटी कम है एज कंपेयर टू दैट ऑफ जिंक, that is why this zinc can replace copper, but in vice versa, or when we tell copper to replace zinc in a solution of zinc sulfate, the reaction will never take place because the copper possesses low reactivity than zinc. Hope you will understand this. Stay home, stay safe.